टोचा खाना क्या है? अरे मैं तुझे बताऊं टोचा खाना क्या होता है, तू पूछ रहे ना, आप जानते हैं, मैं जानता हूं। रावलपिंडी पता ना, वहां लियाकत बाग, जहां तुम्हारी अम्मा गोली मार दी तुम्हारे अब्बा ने, वहां से सीधा जाना, भैंस की आंख मुड़ना नहीं है, सीधा जाना है, रेड जोन आएगा वहां से राइट लेना है, आगे वो बिल्डिंग आएगी वो जो रात को खुलती है, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, जहाँ पे जज बैठे होते हैं, जज बैठते हैं ईमानदार जज, वही इमारत जहाँ तुम्हारे नाना को सजाए मौत दी थी जिन्होंने, वो वाली जगह, बिल्कुल बिल्कुल वही नाना तुम्हारे, भैंस की आग जिसने कहा उधर तुम इधर हम, सुअर के बच्चों वाला आदमी, हाँ वो। उसके साथ एक बिल्डिंग है जिसमें आजकल पहनती सिर्फ टुच्चे बैठे हुए हैं सारे, और इस मुल्क के साथ टुच पना कर रहे हैं सुबह शाम, वो है टुच्चा खाना। जब तुम्हारी अम्मा वजीर आजम थी ना, तो इसी टुच्चा खाना में एक मर्तबा आके उसने तकरीर करते हुए कहा था, मसरूफियत की वजह से मेरी एक टांग कराची और दूसरी टांग इस्लामाबाद में होती है, और नून लीग के टुच्चों में से एक टुच्चा खड़ा हुआ और उसने कहा, मैडम मुल्तान वालों की तो फिर मौजें होती होंगी, और तमाम नून लीगी टुच्चों ने इसी टुच्चखाने में डेस्क बजाए थे और कहके लगाए थे, और तुम्हारी मां रोते हुए आंसुओं के साथ अपने चैम्बर में चली गई थी। एक बार फिर ऐसा हुआ तुम्हारी मां के साथ। तुम्हारी मां जब वजीर आजम थी तो इत्तेफाक फाउंड्री नवाज शरीफ के लोहे पे पाबंदी लगा दी थी कि स्क्रैप बाहर जाते हुए ड्यूटी देगा, ठीक है। तो अब जब वो हुकूमत गई, नवाज शरीफ की हुकूमत बनी, तो तुम्हारे अब्बा को पकड़ लिया नवाज शरीफ ने जेल में, तो तुम्हारी अम्मा ने असेंबली में खड़े होकर कहा कि नवाज शरीफ का बस चले तो मेरे बच्चों से दूध भी छीन ले। तो एक बार फिर इस टुच्चा खाना में नून लीग के टुच्चे ने उठकर कहा, मैडम आपने नवाज शरीफ का लोहा पकड़ा था, अब नवाज शरीफ आपका दूध पकड़ रहा है। जब तुम्हारी मां जेल में मिलने गई ना पीले कपड़े पहनकर तुम्हारे बाप को, तो इसी टुच्चा खाना में नून लीग के टुच्चे ने खड़े होकर कहा था कि पीली टैक्सी आई थी आज मिलने। इसी टुच्चा खाना में बैठने वाले नून लीगी हैं जिन्होंने नुसरत भुट्टो और तुम्हारी मां की तस्वीरें हेलीकॉप्टर से फेंकी थी। आज तुम उसी टुच्चा खाना के सरबरा नून लीग के टुच्चे शहबाज शरीफ को रिपोर्ट करते हो, उसके अंडर काम करते हो। लानत तुम्हारी गंदी सियासत के ऊपर, लानत।